असल दमे के मर्ज के बारे में एक कहावत है, दमा दम के साथ ही जान छोड़ता है। आज हम बात करेंगे कि दमे के मरीज की क्या अलामात होती हैं जिससे मरीज को तशखीस करने में मदद मिलेगी और इलाज क्या है। दमा एक शदीद तशनजी मर्ज है जिसमें फेफड़े के बारीक नालियों में और डायफ्राम में इंठन आ जाती है। फिर तंगी तनफ़ुस के दौरे शुरू हो जाते हैं और सांस लेने में सीटी सी आवाज़ पैदा होती है और सीने के गिर्द बड़ी शदीद खौफनाक खिंचावट महसूस होती है। दमे के हर दौरे के बाद थोड़ा बहुत बलगम खारिज होता है। दमे का दौरा अमूमन आधी रात को होता है। आधी रात के बाद सुबह तक मरीज नींद से यकायक चौंक उठता है। ऐसे फीलिंग्स आती है जैसे उसका दम घुटने लगा है। अचानक बिस्तर से उठ खड़ा होता है। ताज़ा हवा की तलाश में किसी खिड़की के सामने खड़ा हो जाता है। अपने बाजुओं के सहारे आगे की जानिब झुक जाता है और गर्दन, कमर और सीने के तमाम अज़लात पर जोर देता है ताकि सांस आसानी के साथ ले सके और बुलंद आवाज़ के साथ सांस लेता है। सांस लेने के लिए जिद्दोजहद करता है। मरीज के चेहरे से ऐसे महसूस होता है जैसे वो किसी भारी मुसीबत में हो। जिस्म और जिल्द ठंडी, नब्ज़ कमज़ोर चलती है। गर्मी में चेहरे पर पसीने के चंद कतरे नज़र आते हैं। 1 घंटे से लेकर 3 घंटे के बाद दौरे में कमी आना शुरू हो जाती है और थोड़ा बहुत बलगम खारिज होने के बाद दौरा ख़त्म हो जाता है। बुखार नहीं होता। असबाब मर्ज़ कई हो सकते हैं। ये अक्सर मोरोसी होता है। दमे की एक मशहूर दवाई एपिकॉक है जो तशनजी मरीजों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और कारआमद है। जब सीने पर बहुत ज़्यादा बोझ महसूस हो, तशवीश हो, एकदम से दम घुटने लगे, हरकत करने से तकलीफ ज़्यादा हो, खांसी के साथ कै आए, खांसी लगातार हो, सीना बलगम से भरा हुआ हो लेकिन खारिज ना हो पाता हो, बाजू और टांगे सर्द हों। खुराक में 3x दौरे के दौरान हर 15 मिनट के बाद आधा कप पानी में 10 कतरे पिलाएं। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।